राजस्थान में मानसून सक्रिय होने के चलते आज 22 जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। आपको बता दें कि पूरे राजस्थान में मानसून पूरी तरह से मंगलवार से ही सक्रिय हो चुका था। पूर्वी भारत के ऊपर बना कम दबाव का क्षेत्र परिसंचरण तंत्र के रूप में परिवर्तित होने से मानसून ट्रफ लाइन गंगानगर रोहतक से होकर गुजर रही है। मौसम केंद्र जयपुर ने राजस्थान के 22 जिलों के लिए आज डबल अलर्ट जारी किया है, जिसमें प्रदेश के 5 जिलों भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़, प्रतापगढ़, पाली, अजमेर जिलों के आसपास के क्षेत्रों में अलग अलग स्थानों पर मेघ गर्जन के साथ हल्की से मध्यम व भारी बारिश की संभावना है। देख सकते हैं बारिश